भारत में कवासाकी निंजा GX10R को अफोर्ड करने के लिए आपकी मंथली इनकम कितनी होनी चाहिए? दिल्ली में इसका एक्स शोरूम प्राइस 18,99,917 है और अगर आप 5 लाख का डाउन पेमेंट करते हैं और आप 13,99,917 रुपए का 5 साल के लिए 10% पे लोन करवाते हैं तो आपकी मंथली EMI 34,998 रुपए तक जाती है। तो इसे लेने के लिए आपकी मंथली इनकम 80,000 से 1 लाख तक होनी चाहिए। और जो आपके शेयर लिस्ट में पहले और तीसरे नंबर पे है वो इस बाइक को लेने के लिए सोच रहा है, उसे टैग करे।